done in the field of education. बहुत महंगाई कर दिया, पब्लिक जीने के लिए बहुत परेशान है। महंगाई मीडियम है, ज्यादा महंगाई नहीं है ना हमारे। Politically, it's a stark contrast with Hyderabad. While Hyderabad is dominated by Asaduddin Owaisi's AIMIM, we're looking at the BJP holding power here in Secunderabad for much over a decade, about 15 years. This time, G. Kishan Reddy is looking for a second term here from Secunderabad. It's going to be very interesting to see what his poll pitch is, considering you have a mixed bag of communities. It's not just the staunch Hindus who are located in Secunderabad. You have a sizable amount of the Muslim population here as well. So very interesting to note what this constituency wants and who they are going to put to power. Follow me on this campaign trail. If you see here, on one hand it's full pink and on the other hand it's fully saffron. Very interesting to see saffron and pink side by side campaigning for their candidates. You have Padma Rao of the BRS, and here you have on the opposite Kishan Reddy. Kishan Reddy here is looking to secure a third term. And of course, at this point, Secunderabad seems to be a place that has favored him. The BJP is certainly trying to gain hold. This is the BRS campaign right opposite Padma Rao of the BRS here, taking out a rally in the same area of Secunderabad, wooing the same voters. Let's try and get a reaction. As we know, the entire BJP cadre following the BJP candidate Kishan Reddy, who's also the president for the BJP here in Telangana. He's really a face for the party. He's managed to pick the BJP's vote share in a state like Telangana, the newest state in the bloc in India. Of course, at this point, a polarized campaign that's been put out, it seems to have brought in electoral dividends for the BJP. I'm going to try and catch Kishan Reddy on this campaign trail, on this truck. Certainly, nothing can match the charm of a nice election campaign trail. Secunderabad is a face of the urban electorate, neighbouring to Hyderabad. This is a constituency that the BJP has won. Hyderabad capital. Maybe, but this is Hyderabad only. Okay, this is Hyderabad. Hyderabad is dominated by AIMIM OAC, but somehow this area of Secunderabad is a BJP stronghold. Kishan Reddy, you're the BJP president. What's the mood on the ground? This is Secunderabad constituency, Telangana ke state capital hai, new city hai. और ओरिजिनल सिटी भी है। इस एरिया में पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स, कॉस्मोपॉलिटन सिटी है। अलग अलग दुनिया के अलग अलग प्रांतों के लोग, देश के अलग अलग प्रांतों लोग इधर से हुए। ये मिनी इंडिया है, ये मिनी इंडिया है। कॉस्मोपॉलिटन 21 लाख वोट्स भी है। यहाँ पर बहुत सारे मुसलमान लोग भी रहते हैं, तो ये बीजेपी का जो कैंपेन है हिंदू मुस्लिम के माइनॉरिटी के रिजर्वेशन के बारे में बात करती है, माइनॉरिटी अपीजमेंट के अगेंस्ट बात करती है, तो माइनॉरिटी पॉपुलेशन को क्या कहते हो सिकंदराबाद में? हम माइनॉरिटीज जो मुस्लिम्स है उनको लिए रिजर्वेशन हम दिया है। जो 10% रिजर्वेशन EBC का रिजर्वेशन दिया है, उसमें मुस्लिम्स है, क्रिश्चियंस है, हिंदूज भी। जो रिजर्वेशन कैटेगरी में नहीं है, जो भी कम्युनिटी नहीं है, उस कम्युनिटी के गरीब लोगों को हम 10% इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लास रिजर्वेशन दिया है। जो हाई कोर्ट का एक जजमेंट है, तेलंगाना में जो रिलीजियस के नाम पर, इकोनॉमिकल दे रहा हूं मैं, मगर वो रिलीजियस के नाम पर, मजहब के नाम पर रिजर्वेशन दिया है। हम मजहब के रिजर्वेशन खिलाफ है।
हाईकोर्ट भी ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, रिलीजियस के आधार पर रिजर्वेशन नहीं दे सकते, ऐसा जजमेंट दिया है, उसके आधार पर हम मजहब के रिजर्वेशन के खिलाफ कर रहे हैं। यहाँ पर बीजेपी का वोट शेयर बड़ा कैसे है तेलंगाना में? कांग्रेस के अब टक्कर में बीआरएस नहीं है, सिर्फ बीजेपी दिख रहा है यहाँ पर, कैसे बड़ा है? आप नए नए प्रेसिडेंट हो बीजेपी के यहाँ पर। कारण आज तेलंगाना जनता भी नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं फिर एक बार, इसीलिए देश के जनता के साथ साथ तेलंगाना जनता भी नरेंद्र मोदी के पक्ष में है। और दूसरा, जो टीआरएस पार्टी एक परिवारवाद पार्टी था, भ्रष्टाचार पार्टी था और अहंकार पार्टी था और परिवार के नाम पर पूरा तेलंगाना को लूटा था, इसलिए तेलंगाना जनता बीआरएस को हराया। वैसे ही कांग्रेस पार्टी भी इसी 5-6 महीने के अंदर जो वादा 100 डेज में करने का वादा किया था, 6 गारंटीज, इसमें इम्प्लीमेंट नहीं किया है इम्प्लीमेंट, एक ही फ्री बस का इम्प्लीमेंट है, दूसरा कुछ नहीं किया है। इसलिए तेलंगाना जनता भी कांग्रेस पार्टी के विषय पर संतुष्ट नहीं है। इसलिए सिर्फ आज तेलंगाना की जनता के सामने इस पार्लियामेंट चुनाव में नरेंद्र मोदी जीतते हैं, नहीं तो क्योंकि कांग्रेस पार्टी का प्रधानमंत्री कैंडिडेट है ना, टीआरएस का प्रधानमंत्री कैंडिडेट है, सिर्फ बीजेपी का प्रधानमंत्री कैंडिडेट है। लोग देखते हैं कौन प्रधानमंत्री बनेगा, कौन सा पार्टी सत्ता में, क्योंकि अलायंस इंडिया अलायंस काम नहीं करेगी। कौन है उनका लीडर, कौन है बोलिए आप? लीडर चाहिए, लीडर देश में एक फेस चाहिए, बिल्कुल चाहिए। देखना चाहिए कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनते हैं, लोग हंसेंगे, राहुल गांधी का नाम देखे दिखा ले तो लोग हंसेंगे, इसलिए ये स्थिति है। खासकर नौजवान हंसने वाला है राहुल गांधी का नाम ले तो, राहुल गांधी हमारा प्रधानमंत्री है बोले तो हंसेगा, इसलिए कांग्रेस पार्टी डर के प्रधानमंत्री का नाम भी घोषित नहीं कर रहे। बाकी सारी पार्टी जैसे एमके स्टालिन, जैसे ममता बनर्जी, बोलो ना दम है तो बोलो ना, जनता के सामने बोलना चाहिए, उनको हक है, जिम्मेदारी भी है। आप वोट मांग रहे, वोट मांगे तो किसको प्रधानमंत्री बनाएगा बताना पड़ेगा ना उनको, क्यों नहीं बता रहे? डर लग रहे उनको, फेस नहीं है उनको जनता के सामने बोलने का। यहाँ पर के कविता दिल्ली लिकर स्कैम में अरेस्ट किया गया है, उसको बोल रहे हैं, बीआरएस बोल रहे हैं कि बीजेपी ईडी आईटी यूज करके ऑपोजिशन को खत्म करना चाहती है। बीआरएस को बेशरम पार्टी है ऐसी बोलता है, वो दिल्ली का केस है, तेलंगाना का केस है, तेलंगाना राजनीति से क्या संबंध है? दिल्ली में आप पार्टी का लिकर स्कैम है, उसका रिजर्व इन्वेस्टिगेशन करते करते बीच में इनू फंस गए। इधर तेलंगाना राजनीति से, तेलंगाना प्रदेश से बीआरएस का बीजेपी का कोई संबंध नहीं। इतने केसीआर परिवार तेलंगाना को लूटा, दिल्ली जाके बीर ब्रांडी का बिजनेस करने के लिए कौन बोले? करने के लिए कौन बोले? वो गए उधर फंस गए, हम क्या कर सकते हो?